हेलो गुड आफ्टरनून। आज है 27 नवंबर 2022 एंड आई एम स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ राथॉस। राथॉस इन जर्मन मीन्स टाउन हॉल। ये ड्रेसडन का टाउन हॉल है। ओके कब बना था आई डोंट नो, आई हैवंट रेड द फुल हिस्ट्री, बट एटलीस्ट 100 years तो होगा। इफ़ यू कैन जूम, दिस इज़ राथॉस प्लाजा एंड दिस इज़ द राथॉस। यहाँ पे टाउन हॉल्स का काफ़ी महत्व रहता है इन टर्म्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड ऑल। आई वांटेड टू शो यू एन इंटरेस्टिंग थिंग। थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा। ओके, सो इफ आई कैन जूम, या कैन यू सी दैट एक गोल्डन statue है। I think that is the biggest statue in the city of Dresden, and since it has been placed at such a height, we cannot gauge the actual height. पता नहीं 20 फीट 25 फीट जो भी होगा। Now the thing is, if you can see, ये आदमी का हाथ आगे बढ़ा है। I think now the zoom is perfect to see this man is extending his arm over in this direction. Now there are different stories. No one knows why this was built like this. ऐसा क्यों बना है? Some people say that he is blessing the city. पूरे शहर को आशीर्वाद दे रहा है। There are other stories saying that he is pointing towards a place where people pay the highest taxes. यानी वो दिखा रहा है कौन से एरिया के लोग सबसे ज़्यादा टैक्स देते हैं। एज ऑफ नाउ, एज ऑफ टुडे, आज के डिलेट में यही कहते हैं कि ही इज़ जस्ट चेकिंग कि बारिश हो रही है कि नहीं। सो पीपल हैव मेड जोक आउट ऑफ दिस। नाउ इट्स कुछ एक टर्म है इसका स्टैचू का, आई फॉरगॉट दैट। तो द थिंग इज़ ही इज़ जस्ट चेकिंग वेदर इट्स रेनिंग और स्नोइंग और नॉट। तो ऐसा हो गया अभी, राइट। जो भी है, जिनका भी स्टैचू है, वो भी जस्ट रेंज चेक करने के लिए ऐसे हाथ को आगे बढ़ाए। सो इंटरेस्टिंग स्टोरीज ऑफ एन इंटरेस्टिंग टाउन, अ वेरी स्मॉल टाउन ड्रेसडन, जस्ट पॉपुलेशन ऑफ 500,000, राइट। इट इज़ टाइम ऑफ क्रिसमस, सो वी हैव सम क्रिसमस मार्केट्स विच आई एम शूटिंग। बट ये मुझे अच्छा था लगा था, तो आई वॉन्टेड टू शेयर दिस स्टोरी। या थैंक यू, थैंक्स एवरीवन।